من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال أيضا: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم. وقال نبينا وحبيبنا صلى الله عليه وسلم: إذا أراد الله بعبد خيرا استعمله. قالوا: كيف يستعمله يا رسول الله؟ قال: يوفقه لعمل صالح قبل الموت. رواه الترمذي وحسنه. برادران اسلام، سامعین کرام، حاضرین مجلس، سب سے پہلے تو میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے مجھے توفیق بخشی اور میں آپ کے شہر بنگلور میں پہلی بار یہاں پر آیا اور آپ لوگوں سے کچھ دینی بات رکھنے کا موقع ملا. اسی طرح سے مسجد کے منتظمین اور اس کے متولیان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ سامعین کا بھی، آپ حاضرین کا بھی اپنے دل کی گہرائی سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اپنی مصروفیات میں سے کچھ وقت نکالا اور دین کی باتیں، اللہ اس کے رسول کی باتیں سننے کے لیے یہاں پر تشریف لائے. اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو خیر کا کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کے نیک اعمال کو قبول فرمائے اور ہم سب کو بعمل مسلمان، حقیقی مسلمان اور سچا و پکا مسلمان بنائے. اسلامی بھائی اور بہنوں، آج کا میرا موضوع ہے اسلام میں نیک عمل کی اہمیت و فضیلت. اسلام میں نیک عمل کی اہمیت و فضیلت. حضرات گرامی، اللہ سبحانہ وتعالی نے اس دنیا کی تمام مخلوقات پر بہت زیادہ انعامات و اکرامات کی ہیں. دنیا کی کوئی بھی ایسی مخلوق نہیں ہے جس کو اللہ کے فضل و کرم نے، جس کے اوپر اللہ کا فضل و کرم نہ ہو. چھوٹی مخلوق ہو یا بڑی مخلوق ہو، جانور ہو، انسان ہو، مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو، اللہ کا فضل و کرم یہاں پر سب کے لیے عام. اللہ سب کو روزی دیتا ہے، پانی دیتا ہے اور ہوا کا مالک وہی ہے جو سب کے لیے عام ہے، تو اس کے اندر کوئی فرق نہیں ہے. انسان، چرند، پرند، حیوانات، مسلمان، غیر مسلم، سب اس کے اندر شامل ہیں. لیکن کچھ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے فضائل ایسے ہیں، کچھ انعامات ایسے ہیں جو مسلمانوں کے ساتھ خاص ہیں اور وہ بہت زیادہ ہیں. اگر ہم ان کو شمار کرنا چاہیں تو اس کو شمار بھی نہیں کر سکتے. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ کے نعمت کو شمار کرنا چاہو تو اس کو شمار نہیں کر سکتے. لیکن کچھ انعامات کو میں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں جو بڑے بڑے انعامات ہیں. مثلا ہم مسلمانوں پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ایک بڑا انعام یہ ہے کہ اس نے ہم کو دنیا کی سب سے بڑی نعمت سے نوازا ہے. دنیا کی سب سے بڑی نعمت کیا ہے؟ کون بتلائے گا؟ ایمان. جی، یعنی دنیا کی سب سے بڑی نعمت انعام ہے. دنیا کی سب سے اچھی دولت اسلام ہے. یہ اتنی بڑی نعمت ہے کہ اگر ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا شکریہ ادا کریں زندگی بھر اور کسی مسجد میں بیٹھ جائیں اور سجدہ ریز ہو جائیں اور پھر سجدے سے سر نہ اٹھائیں، اور یہ ممکن نہیں ہے، ممکن نہیں کہ کوئی آدمی زندگی بھر سجدہ میں پڑا رہے، تب بھی ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا شکریہ نہیں ادا کر سکتے. یہ اتنی بڑی نعمت، یہ اتنی بڑی نعمت ہے کہ اگر کسی سچے اور پکے مسلمان کو صرف انڈیا کی بادشاہت نہیں یا بر صغیر کی حکومت نہیں بلکہ دنیا کے ساتوں بر آدموں کی بادشاہت پیش کی جائے تو ایک حقیقی مسلمان بادشاہت کو اپنے پاؤں سے ٹھوکر مار سکتا ہے، اس کو ٹھکرا سکتا ہے، لیکن اپنے ایمان سے کبھی بھی دستبردار نہیں ہو سکتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی اتنی بڑی نعمت ہے. لیکن ہم مسلمان، آج کل کے زمانہ کے مسلمان، یہ بہت ہی افسوسناک بات ہے اور بہت ہی تکلیف کی بات ہے
کہ ہم مسلمان آج کل نام کے مسلمان ہیں, حقیقی مسلمان نہیں ہیں. اور جتنی ناقدری اور جتنی بے عزتی ہم مسلمان اسلام کی کرتے ہیں اتنا کوئی دوسرا نہیں کرتا ہے, اتنا کوئی دوسرا نہیں کرتا ہے. ہم خود مسلمان جو ہیں اسلام کی رسوائی کا باعث ہیں, اسلام کی رسوائی کا ہم مسلمان خود ہی باعث ہیں. اور اسی طرح سے آپ سوچئے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جو ہمیں بڑی نعمت دی ہے ان میں سے کیا ہے, قرآن بھی ہے, جو دنیا کی سب سے اچھی, سب سے بہتر, سب سے افضل کتاب ہے. اس طرح کی کتاب نہ اس سے پہلے نازل ہوئی اور نہ قیامت تک نازل ہوگی. اور یہ کیا ہے, یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا سب سے بڑا معجزہ ہے, یہ ابدی اور ہمیشہ ہمیشہ رہنے والا معجزہ ہے جو قیامت تک باقی رہے گا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آج سے 1400 سال پہلے پوری دنیا انسانیت کو اس کے ذریعہ سے چیلنج کیا, اور صرف انسانوں کو نہیں بلکہ جنوں کو بھی اس کے ذریعہ, جنات کو بھی اس کے ذریعہ چیلنج کیا. لیکن 1400 سال گزرنے کے باوجود دنیا کا کوئی بھی شخص اس کے چیلنج کو قبول نہیں کر سکا, اور نہ آج تک اس کی طرح سے ایک آیت لکھ سکا. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ قرآن ایک سچی کتاب ہے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے نازل کی گئی ہے, اور یہ ہم مسلمانوں کے لیے سب سے بڑی نعمت ہے, سب سے بڑی نعمت ہے. اور ہمارا دین اسلام ایک سچا دین ہے, جو اسے سچائی کی سب سے بڑی دلیل ہے. اسی طرح سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہم کو دنیا کا سب سے افضل رسول عطا کیا, آپ سے افضل رسول نہ اس سے پہلے دنیا میں کوئی آیا اور نہ قیامت تک کوئی آئے گا, کیونکہ اب تو رسالت اور نبوت کا سلسلہ بھی بند ہو چکا ہے. تو آپ سب سے افضل رسول ہیں, اور ہمیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آپ کا امتی بنایا, یہ ہمارے لیے کیا ہے, بہت ہی شرف اور بہت ہی عزت کی بات ہے. اسی طرح اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہم کو دنیا کا سب سے افضل, دنیا کا سب سے اچھا, دنیا کا سب سے بہتر کانسٹیٹیوشن ادا کیا, جو کہ ہماری شریعت ہے, جو ہمارے دستور ہے. دنیا کے اندر اس سے افضل اور بہتر کہیں کا کوئی بھی کانسٹیٹیوشن یا آئین یا دستور نہیں ہے. آپ امریکہ کا لے لیں, یورپ کا لے لیں, انگلینڈ کا لے لیں, یا سوشلزم کا لے لیں, یا کمیونزم کا لے لیں, یا کیپٹلزم کا لے لیں, یا کسی بھی فکر کا لے لیں, دنیا کا کوئی بھی بنایا ہوا دستور اسلامی دستور کا, اسلامی آئین کا مقابلہ نہیں کر سکتا ہے, نہیں کر سکتا ہے. اور یہی وہ چار چیزیں ہیں جن کے اوپر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کے اسلاف, صحابہ کرام, تابعین, تبع تابعین اور بعد کے مسلمانوں نے اپنی زندگی میں نافذ کر کے اور اس کے اوپر عمل کر کے دنیا کے اندر اسلام کا جھنڈا لہرایا, اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کو دنیا میں غلبہ عطا کیا. وہ اپنے زمانے کے غالب تھے, وہ ہماری طرح سے مغلوب نہیں تھے. وہ حاکم تھے, وہ ہماری طرح سے محکوم نہیں تھے. وہ باروب تھے, ان کا زمانے کے اوپر روب و دبدبہ تھا, وہ ہماری طرح سے ذلیل اور رسوا اور ہماری طرح سے خوف زدہ نہیں تھے. وہ جہاں بھی جاتے تھے اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان کی مدد کرتا تھا, ان کو غلبہ عطا کرتا تھا, کیونکہ وہ حقیقی مسلمان تھے, سچے مسلمان تھے, باعمل مسلمان تھے. وہ ہماری طرح سے ڈھونگی مسلمان یا نام کے مسلمان نہیں تھے, کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا وعدہ ہے, ان تنصر اللہ ینصرکم, یا ایھا الذین آمنوا ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم. اے ایمان والو, یہاں پر خطاب مسلمانوں سے کہا گیا ہے اور ان کو خطاب کیا جا رہا ہے کہ جو اللہ پر اور اس کے قرآن پر ایمان لائے, اے مسلمانوں اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے قدموں کو جمع دے گا, اس کے اندر ثابت قدمی کرے گا. تو کیا اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہماری مدد کا محتاج ہے؟ ہرگز نہیں, اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہماری مدد کا محتاج نہیں ہے, وہ بے نیاز ہے. یہاں پر مدد کرنے سے مراد کیا ہے؟ جیسا کہ مفسرین نے کہنا ہے, یہ عمل کرنا, دین و شریعت کو نافذ کرنا, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے بتلائے ہوئے احکام کے اوپر چلنا اور برائیوں سے دور رہنا, یہ نصر اللہ, یہ اللہ کی مدد ہے. یعنی آپ کیا کریں, آپ دین و شریعت کے مطابق عمل کریں گے تو یہ اللہ تعالیٰ کی مدد ہوئی. ان تنصروا اللہ ینصرکم, اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کرے گا. تو قرون اولا کے مسلمانوں نے, ہمارے اسلاف نے اسلام کو نافذ کیا تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کی مدد کی, اور جب آج کل کے مسلمانوں نے اسلام کو چھوڑ دیا
और उसको अपने घर से निकाल दिया, अपने साथ से निकाल दिया, अपनी जिंदगी से निकाल दिया और सिर्फ नाम के मुसलमान बन करके रह गए, तो अल्लाह सुब्हानहु तआला ने उनको इसी दुनिया के अंदर जलील दिया, जलील किया, और आखिरत में जो सजा है उसके बारे में तो अल्लाह ताला ही जानता है। तो मोहतरम सामीन, आखिर क्या वजह है कि आज मुसलमान इस दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा जलील है? दुनिया के अंदर कोई कौम ऐसी नहीं पाई जाती है जो उनसे ज़्यादा जलील है। आखिर इसकी वजह क्या है, और दुनिया का कौन सा ऐसा फील्ड है जिसके अंदर मुसलमान दुनिया में सबसे ज़्यादा आगे, बल्कि हर फील्ड के अंदर, तालीमी फील्ड हो या इकनॉमिक्स का हो या ट्रेड का हो या बिजनेस का हो या मैन्युफैक्चरिंग का हो या इसी तरह से जो है साइंस और टेक्नोलॉजी, साइंस और टेक्नोलॉजी में तो दुनिया के सबसे फिसड्डी कौम, दुनिया के सबसे ज़्यादा जीरो कौम कौन है? मुसलमान। साइंस टेक्नोलॉजी तो आजकल के ज़माने में इनको आता ही नहीं, तो दुनिया का कोई फील्ड ऐसा नहीं है जिसके अंदर मुसलमान आजकल के ज़माने में आगे हो, बल्कि हर फील्ड के अंदर मुसलमान पीछे, हत्ता कि अपने दीन के मामले में भी मुसलमान बहुत ज़्यादा पीछे। अगर दीनी एतबार से मुसलमानों का एनालिसिस किया जाए, उनका तजिया और तहलील किया जाए, तो पता चलता है कि मुसलमान दीन से बहुत ज़्यादा दूर चले गए हैं, बहुत ज़्यादा दूर चले गए, और वो सिर्फ नाम के मुसलमान हैं, दीन उनके अंदर पाए ही नहीं जाते। मुख्तसर तौर पर मैं आपको बता दूँ, मसलन कोई भी दीन हो, कोई भी रिलीजन हो, हिंदू मजहब हो, बुद्ध मजहब हो, नसरानियत हो, यहूदियत हो, या दुनिया का कोई भी मजहब हो, उसके अंदर तीन कंपोनेंट्स जो बुनियादी होते हैं, फंडामेंटल जो कंपोनेंट्स होते हैं, अज्जा होते हैं, वो तीन होते हैं। नंबर एक अकीदा फेथ, नंबर दो इबादत वर्शिप, नंबर तीन मैनर्स बिहेवियर अखलाक मामला। ये तीन चीज़ें हर दीन के अंदर पाई जाती हैं। हमारे दीन इस्लाम के अंदर भी यही तीन चीज़ें अहम हैं। सबसे पहले नंबर पर क्या था? अकीदा आता है। दूसरे नंबर पर क्या था? इबादत आती है। तीसरे नंबर पर क्या था? अखलाक मामला आता है। अब अगर अकीदे के अंदर ले लें तो आपको पता चलेगा कि दुनिया के मुसलमानों की मेजॉरिटी, उनकी अक्सरियत जो है, उनका अकीदा कुरान और सुन्नत के मुआफिक नहीं है, बल्कि उनका अकीदा क्या है? कुरान और सुन्नत से हटा हुआ है। इसको आप इस तरीके से जान सकते हैं कि साउथ एशिया, साउथ एशिया के अंदर मुसलमानों के पॉपुलेशन का कंसंट्रेशन है, मुसलमानों की अक्सर आबादी इस जनूबी एशिया के अंदर रहती है, हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, इंडोनेशिया। अगर आप इन चार मुल्कों को ले लें तो आजकल पूरी दुनिया में मुसलमानों की कितनी तादाद है, कौन बताएगा? कितनी पॉपुलेशन है पूरी दुनिया में आजकल मुसलमानों की? 1.5 करोड़ तकरीबन 1 अरब 80 करोड़ मुसलमान है। कितने मुसलमान हैं? 1 करोड़ 80 करोड़, यानी तकरीबन 2 अरब आप उनको मान लीजिए। दुनिया का हर चौथा शख्स क्या है? मुसलमान है, और उनकी आधी आबादी, उनकी आधी आबादी इन चार मुल्कों के अंदर रहती है, तकरीबन 1 अरब मुसलमान। और आप खुद अंदाज़ा लगा लीजिए कि हिंदुस्तान के अंदर कितने कब्र परस्त लोग मौजूद हैं। शिर्क जो सबसे बड़ा गुनाह है, वो मुसलमानों की मेजॉरिटी उसके अंदर मुबतला है, जो कि क्या है? शिर्क अकबर है, हैं? आप अंदाज़ा खुद भी लगा लें। और हर शहर के अंदर यहाँ जाएँ, मेरे ख्याल से यहाँ पर कोई ऐसा शहर नहीं है जहाँ पर मज़ार ना हो, जहाँ पर लोग जाकर के सजदा ना करते हों, जहाँ पर लोग जाकर के नजरें ना चढ़ाते हों। ये तमाम चीज़ें हैं, हैं? ये तमाम चीज़ें इसके अंदर पाई जाती हैं। तो शिर्क जो सबसे बड़ा गुनाह है, वो मुसलमानों की मेजॉरिटी के अंदर 60% 70% बल्कि 80% मुसलमान उसके अंदर मुतला है। और तौहीद जो सबसे बड़ी इबादत है, उसके अंदर मुसलमानों की तादाद बहुत कम है। तो एक चीज़ हो गई। उसी तरह से आप इस्लाम के जो बुनियादी अरकान हैं, नमाज पढ़ना, कितने परसेंट मुसलमान नमाज पढ़ते हैं? जो इस्लाम का दूसरा रुकन है और जिसके बारे में बहुत सारे उलमाए किराम कहना है, अगर कोई शख्स जानबूझ के नमाज नहीं पढ़ता है, नमाज को अदा नहीं करता है, तो काफिर है, बहुत सारे उलमा का फतवा है। कितने परसेंट मुसलमान नमाज पढ़ते हैं? इंडिया के अंदर एक स्टैटिस्टिक्स पता चलता है कि सिर्फ 2% मुसलमान नमाज पढ़ते हैं, और रोज़ा कितने मुसलमान छोड़ देते हैं। इसी तरह की बहुत सारी बुराइयाँ हैं, यानी इबादत हम नहीं करते हैं। फिर इबादत के अलावा जो बुराइयाँ हैं, कौन सी ऐसी बुराई है जो आजकल के मुसलमानों के अंदर नहीं पाई जाती? हर बुराई मुसलमान समाज और माशरा के अंदर कूट कूट के भरी हुई। झूठ बोलना एक कॉमन चीज़ है, और बहुत कम मुसलमान हैं जो कि झूठ से बचते हैं, जबकि झूठ बोलना क्या है? गुनाह कबीरा है। गिबत करना, चुगली कॉमन चीज़ है, गुनाह कबीरा है। घूसखोरी, जनाकारी, शराब पीना, हैं, और अपनी ड्यूटी को अच्छी तरह से अदा ना करना, बेटियों को वरासत के अंदर उनका हिस्सा ना देना, किसी का माल हड़प कर जाना, और बहुत सारी बुराइयाँ, किसी को सताना, धोखा देना, गद्दारी करना, वादा खिलाफी करना, ये तमाम चीज़ें
यानी कौन सी ऐसी बुराई है जो आजकल के समाज माशरा के अंदर नहीं पाई जाती हम मुसलमानों के अंदर, कोई बता नहीं सकता। तो एक तो बेअमल है और दूसरे क्या हैं, बदअमल भी हैं, बदअमल भी हैं, यानी जिन चीज़ों से अल्लाह उसके रसूल ने रोका था उन चीज़ों से रुकते भी नहीं, धड़ल्ले के दावा तो करेंगे कि हम मुसलमान हैं, हैं हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती हैं, लेकिन ये दावा क्या है, सिर्फ ज़बानी दावा, अमल उसके ऊपर नहीं है। अमल क्या है, अमल उसके ऊपर नहीं है। तो अगर आप ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह या जो इस्लाम के अरकान है उसी को ले लें तो उसी के अंदर मुसलमान क्या हैं, उस उनकी हालत का पता चल जाता है कि उनकी दीनी हालत कैसी है। और अगर आप इबादत, यानी ये तो अकीदे का मसला हो गया, इबादत का मसला हो गया, अखलाक व मामलात को ले लें तो अखलाक व मामलात के मसले में आजकल मुसलमान दुनिया की कौमों में सबसे ज़्यादा ख़राब। इस्लाम आया था मुसलमानों को अखलाक सिखाने के लिए और मुसलमानों का अखलाक सबसे अच्छा होता था, लेकिन आजकल मुसलमान इस अखलाकी पोजीशन में हैं कि उनको जो है दूसरी कौमें अखलाक की तरबियत देती हैं, उनको जो है दूसरी कौमें अखलाक सिखलाती हैं। यह आजकल हमारे अखलाक के अंदर क्या है, पोजीशन है। एक शायर कहता है, मुकैद कर दिया सांपों को ये कहकर सफियरों ने, इंसानों को इंसानों से डसवाने का मौसम, और मुसलमानों का हर तबका वलमा हो या हुक्काम हो या आम और पब्लिक हो, सब इसके अंदर क्या मुबतला है, सब के अखलाक के अंदर क्या है, गिरावट आ चुकी है, सब के अखलाक के अंदर क्या है, गिरावट आ चुकी है। तो अखलाकी एतबार से भी मुसलमान क्या है, दीवालिया का शिकार हो चुका है। तो मैंने आपको बताया कि जो तीन अहम अज्जा हैं किसी भी मजहब के अंदर, किसी भी दीन के अंदर, वो क्या है, वो इस्लाम के अंदर पाए जाते हैं। और अगर इस्लामी एतबार से मुसलमानों का तजिया किया जाए तो मुसलमान उसके अंदर भी क्या है, नाकाम और फेल नजर आते हैं, यानी उसके ऊपर भी खरा नहीं उतरते हैं और पूरा उतरते नहीं। तो ये मुसलमानों की आजकल के ज़माने में हालत है, दीनी हालत है। अगर हम तालीमी हालत का एजुकेशन जायजा लें या इसी तरह से इकोनॉमिक्स इकतसाद के अंदर जायजा लें या इसी तरह से मैन्युफैक्चरिंग के अंदर या मीडिया के अंदर या पॉलिटिक्स के अतबार से, तो आपको पता चलेगा कि इस्लाम दुनिया के किसी भी फील्ड के अंदर मुकम्मल तौर से इस्लाम को नाफिज नहीं करता, सिर्फ नाम के मुसलमान किसी चीज़ के अंदर इस्लाम को नाफिज नहीं करते। इसीलिए क्या है, आजकल इस ज़माने में ज़लील व ख्वार हैं, और ये अल्लाह सुब्हान व तआला की तरफ से अदाब है जो आजकल के ज़माने में मुसलमानों के ऊपर क्या हुआ, नाजिल हो रहा है। इसलिए मैंने मुनासिब समझा कि चंद बातें आपके सामने इस्लाम में अमल सवाले की अहमियत और फजीलत के बारे में बयान कर दी जाए, ताकि हमारे मुसलमान जो अमल के मैदान में पीछे हैं वो अमल के मैदान में आगे बढ़ें, वो अमल के मैदान में क्या करें, वो अमल के मैदान में आगे बढ़ें। क्योंकि एक नेचुरल चीज़ है और हम सब ये जानते हैं कि यही चार चीज़ें थीं जिसके ऊपर नबी करीम सल्लम ने और हमारे असलाफ ने अमल करके दुनिया के अंदर ताकत और कुव्वत हासिल की है। वअदल्लाहु अल्लज़ीना आमनू मिनकुम वअमिलुस सालिहात, ये अल्लाह का वादा है, किससे वादा है, और अल्लाह ताला वादा खिलाफ नहीं करता, किससे वादा है, ईमान वालों से और अमल साले वालों से। दो शर्त है, एक शर्त क्या, ईमान, और दूसरी शर्त क्या, अमल साले। जब दोनों शर्तें पाई जाएंगी तभी अल्लाह ताला का वादा पूरा होगा। अगर दोनों में से, दोनों कंडीशन में से कोई एक कंडीशन नहीं पाई जाती है, ईमान है अमले साले नहीं है, तो हमारा ईमान ये किसी काम का नहीं है, इसका कोई फ़ायदा जाहिर नहीं होगा, किसका कोई फ़ायदा ख़ास तौर से इस दुनिया के अंदर नहीं मिलेगा, और अल्लाह ताला का वादा पूरा नहीं होगा। तो अल्लाह ताला कहा, वअदल्लाहु अल्लज़ीना आमनू मिनकुम वअमिलुस सालिहात लियस्तखलिफन्नहुम फिल अर्ध, कि उनको ज़मीन का खलीफा बनाएगा, उनको सल्तनत और कुव्वत अदा करेगा, वला युमकिनन लहुम दीनहुम अल्लज़ी इर्तज़ा लहुम वला युबद्दिलन्नहुम मिन बाद खौफिहिम अमना, उनको ज़मीन के अंदर ताकत और कुव्वत देगा और उनके खौफ को अमन से तब्दील कर देगा। तो दो शर्त का पाया जाना ज़रूरी है, और ये दोनों शर्तें पहले के मुसलमानों के अंदर मौजूद थी, इसलिए उनका दुनिया के अंदर गलबा हुआ। और वही चारों चीज़ें अब भी पाई जाती हैं, पाई जाती हैं कि नहीं पाई जाती, या उसके अंदर कोई तब्दीली हुई है, बोलिए ना, आप बोलते क्यों नहीं, वही चारों चीज़ें अब तक मौजूद हैं या उसके अंदर जर्रा बराबर कोई तब्दीली हुई है, हैं, बिल्कुल तब्दीली नहीं हुई है। कुरान भी वही है, नबी भी वही है, शरीयत भी वही है, दस्तूर भी वही है, हमारा इस्लाम और ईमान भी वही है, ज़र्रा बराबर कोई तब्दीली नहीं हुई। फिर तब्दीली कहाँ से पैदा होगी, और फिर मुसलमानों की हालत क्यों बदल गई, जब वही चारों चीज़ें हैं, कुरान भी वही है, इस्लाम भी वही है, शरीयत भी वही है, दस्तूर भी वही है, रसूल भी वही है, तो फिर ख़राबी कहाँ पैदा होगी, हैं। तो अल्लाह ताला ने इसके बारे में फरमाया, ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ لَمْ يَكُ مُغَيِّرًا نِعْمَةً أَنْعَمَهَا عَلَى قَوْمٍ
حَتَّى يُغَيِّرُوا مَا بِأَنفُسِهِمْ, کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ جب کسی قوم کے اوپر کوئی نعمت کرتا ہے تو اس کو ہرگز بدلتا نہیں ہے, یہاں تک کہ وہ قوم کیا ہو جائے, خود بدل جائے, یہاں تک کہ وہ قوم کیا ہو جائے, خود بدل جائے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہمیں دنیا کی سلطنت دی تھی, ہمیں دنیا کا خلیفہ بنایا تھا, زمین کے اندر ہمیں کیا کیا تھا, غلبہ عطا کیا تھا. لیکن جب یہ مسلم قوم خود ہی بدل گئی تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کیا کیا, وہ نعمت ہم سے چھین لی, وہ نعمت ہم سے کیا کر لی, چھین لی. آپ خود دیکھ لیجئے کہ انٹرنیشنل طور پر مسلمانوں کی کوئی حیثیت نہیں, بین الاقوامی طور پر کوئی حیثیت نہیں. آج کل کتنے ممالک ہیں مسلمانوں کے, 57 کنٹریز ہیں, اور یہ بھی کہ اسلامی اعتبار سے یہ بھی انلیگل ہے, اسلامی اعتبار سے یہ بھی انلیگل ہے. کیونکہ اسلام میں کیا, اگر دینی اعتبار سے ہم انالیسس کریں گے تو اسلام چاہتا ہے صرف ایک ملک ہو, ایک خلیفہ ہو, اس کے اندر کیا ہو, باؤنڈریز نہ ہو, جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھا, جیسے خلفائے راشدین کے زمانے میں تھا, جیسا کہ بن امیہ کے زمانے میں تھا. لیکن بعد میں کیا ہو گیا, سیاست کو بھی مسلمانوں نے اسلام کے راستے سے ہٹا دیا, سیاست کو بھی. تو اسلام کے اندر کیا, اسلام کے اندر باؤنڈریز نہیں ہیں, اسلام کے اندر متعدد ممالک نہیں ہیں, اسلام کے اندر متعدد حکمران نہیں ہیں, صرف ایک حاکم ہونا چاہیے, اسلامی نقطۂ نظر سے صرف ایک حاکم ہونا چاہیے بس. تو سیاسی اعتبار سے بھی مسلمان کیا کرتے ہیں, اسلامی جو تعلیمات ہیں اس کو فالو نہیں کرتے ہیں. تو کل 57 ممالک آج کل ہیں اور 2 بلین ہماری تعداد ہے, لیکن اس کے باوجود یو این کا جو سیکورٹی کونسل ہے, مجلس امن ہے, اس کے اندر کوئی بھی مسلمان ملک اس کا پرماننٹ ممبر ہے, کوئی بھی مسلمان ملک اس کا پرماننٹ ممبر نہیں ہے. یہ ہماری حیثیت ہے آج کل کی دنیا میں, کسی بھی انٹرنیشنل یعنی بین الاقوامی سطح پر کسی بھی بڑی تنظیم میں مسلمانوں کا کوئی ویلو نہیں ہے, کوئی کردار نہیں ہے, ان کی کوئی بات سنی نہیں جاتی. آپ دیکھیے فلسطین کا مسئلہ ہے, 70-80 سال سے مسلمانوں نے اس کو حل کرا لیا, روزانہ حرم کے اندر دعائیں مانگتے ہیں اور کیا کرتے ہیں, ہاں روتے ہیں چلاتے ہیں, لیکن ایسی دعا قبول نہیں ہوتی کیونکہ آپ اسلام کے مطابق عمل نہیں کر رہے. جب تک آپ جو ہے وعید الحم مستطاط من قوا, یہ اسلام مالک کی ذمہ داری ہے کہ آپ کیا کریں گے, قوت کے ذریعے سے اس کو حاصل کریں گے. خالی دعا کرنے سے مسئلہ حل نہیں ہوتا ہے, دعا کے ساتھ دوا بھی کرنی پڑتی ہے اور دعا کے ساتھ کیا عمل بھی کرنا پڑتا ہے. اگر صرف مسائل دعا سے حل ہو جاتے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام اس کے زیادہ حقدار تھے, پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جہاد نہیں کرتے. لیکن آپ نے تقریباً 100 جہاد کی, 100-20-25 غزوات ہیں اور اس کے اندر سرایا بھی ہے. تو دنیا تو گئی, چاند ستاروں سے بھی آگے, ہم بیٹھے مصلی پہ دعا مانگ رہے ہیں. جہاں جہاد کا وقت ہو وہاں جہاد کرنا پڑتا ہے. یہ آپ نہ سمجھے ہندوستان والوں کے لیے, یہ ان کے لیے ہے. اب حال اس میں ہم زیادہ بیان بھی نہیں کر سکتے ہیں یہاں پر, یہ بہت لمبا چوڑا موضوع ہو جائے گا اور ہم اس کو یہاں پر بیان بھی نہیں کر سکتے ہیں. تو یہ بخارا کا واقعہ, بخارا کا, کہ جب تاتاریوں نے ان کے اوپر حملہ کیا تو صوفیوں نے کہا کہ چلو ہم چل کر کے مسجد کے اندر کیا کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی بات کرتے ہیں اور وہاں کیا کرتے ہیں, وہاں دعا مانگتے ہیں. تو کیا پتا چلا کہ تاتاریوں نے بخارا کو بھی فتح کر لیا اور کیا ہوا, اور جتنے مسلمان اس کے اندر تھے سب کو قتل کر دیا. تو صرف دعا سے کام نہیں چلتی, دعا کیا ہے, وقت دعا بھی کریں اور ساتھ میں دوا بھی کریں اور ساتھ میں کیا کریں, عمل بھی کریں. اسی طرح سومناتھ مندر پر جب محمود غزنوی نے حملہ کیا تو وہاں کے پجاریوں نے کیا کہا, وہاں کے پجاریوں نے کہا چلو ہم اپنے معبودوں سے مدد مانگتے ہیں, یہ ہمارے معبود کیا کریں گے, محمود غوری اور اس کے فوج کو کیا کریں گے, بھسم کر دیں گے, اس کو ہلاک برباد کر دیں گے. تو کیا ان کے معبودوں نے کوئی ان کی مدد کی, نہیں مدد کی. تو اسلام جو ہے عملی دین ہے, پریکٹیکل دین ہے, اور جہاں جس چیز کی ضرورت ہے اس کو استعمال کیا جاتا ہے. جب تک ہم اسلام کے مطابق عمل نہیں کریں گے ہمیں کامیابی نہیں مل سکتی ہے. تو فلسطین کا مسئلہ مسلمان حل نہیں کرا سکے, بنگلہ دیش برما کے اندر کیا ہوا اس کو آپ سب لوگ جانتے ہوں گے, چین میں مسلمانوں کی کیا حالت ہے اس کے بارے میں آپ کو علم ہے کہ نہیں علم ہے, چین میں جو مسلمان ہیں ان کی کیا حالت ہے, کون بتلائے گا, کوئی بتلا سکتا ہے؟ وہی کرمناک حالات ہیں. کیسے حالات ہیں, کس صوبے کے اندر, اس صوبے کا کیا نام ہے؟ یہ مسئلہ ہے نا کہ مسلمان آج کل کے زمانے پڑھتے نہیں, پڑھنا بھی نہیں جانتے مسلمان. وہ اپنے ٹائم کو کہاں پر, موبائل کے اندر, انٹرنیٹ کے اندر, پالیٹکس کے اندر اور خراب خراب چیزوں کے اندر. یعنی میں نے کہا نا کہ جتنا ناقدری, اسلام کی جتنی ناقدری ہم مسلمان کرتے ہیں اتنا کوئی دوسرا نہیں کرتا. ہم کو یہی پتہ نہیں کہ آج کل مسلمانوں کی کہاں پر کیا حالت ہے. چین کا ایک صوبہ سنکیانگ کہلاتا ہے, یہ ترکستان, مشرقی ترکستان ہے, یہ مشرقی ترکستان پر ابھی تک چین کا قبضہ ہے اور اس کی آبادی کتنی ہے, یہ 18 لاکھ مربع کلومیٹر, تقریباً جو ہے انڈیا کے آدھے سے زیادہ ہے,
अभी तक चाइना का कब्जा है वहाँ पर, और वहाँ पर जो है ये तो हिंदुस्तान में गनीमत है, हम लोग यहाँ पर इबादत भी कर सकते हैं, हम लोग अपनी मस्जिदें भी बनाते हैं, अपने मदरसे भी बनाते हैं और सब कुछ करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का बहुत बड़ा फजल करम है कि इतनी परेशानी के बावजूद हम यहाँ पर इस्लाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजार ले जाते हैं। लेकिन वहाँ पर क्या है, वहाँ पर तो अस्सलाम वालेकुम कहने की भी इजाज़त नहीं है, जो अस्सलाम वालेकुम कह दे उसको जेल के अंदर डाल दिया जाता है। और वहाँ पर जो है उनके लिए मुखयमात कैंप्स तैयार किए गए हैं, उन कैंप्स के अंदर नौजवानों को डाला जाता है, उनको सुअर का गोश्त खिलाया जाता है और ज़बरदस्ती उनको मुर्तद किया जा रहा है, और उनकी जो बेटियां होती हैं, उनकी जो बहनें होती हैं, उनको काफिरों से शादियां कराई जाती हैं। वहाँ पर इतनी ख़राब हालत चीन के अंदर, लेकिन किसी मुसलमान मुल्क के अंदर इतनी हिम्मत नहीं है कि चाइना के खिलाफ क्या कर दे, आवाज़ बुलंद कर दे या उसके खिलाफ क्या करें, एहतजाज करें। इसी तरह से साइप्रस का मसला है, इसी तरह से और बहुत सारे ममालिक हैं, 15 ममालिक ऐसे हैं जिन्होंने इस्लामी हिजाब के ऊपर पर्दा लगा दिया है दुनिया में, हैं जिसमें बेल्जियम शामिल है, फ्रांस शामिल है, नीदरलैंड शामिल है, हत्ता कि श्रीलंका ने भी क्या कर दिया, हिजाब के ऊपर पर्दा लगा दिया। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, उन तमाम चीज़ों को हम यहाँ पर बयान नहीं कर सकते हैं, लेकिन इससे अंदाज़ा होता है, क्या अंदाज़ा होता है कि मुसलमान इस दुनिया के अंदर आजकल सबसे ज़्यादा जलील कौम है, उससे ज़्यादा जलील कौम और कोई पूरी दुनिया के अंदर नहीं पाया जाता, क्योंकि मुसलमानों को कोई वैलू नहीं है, मुसलमानों की कोई वैलू नहीं। इसकी वजह क्या है, इसकी वजह यही है कि हम मुसलमान बेअमल भी हैं और बदअमल भी हैं, बेअमल भी हैं और क्या हैं, बदअमल भी हैं। इस्लाम के ऊपर क्या करते हैं, अमल नहीं करते हैं, जो कि अल्लाह सुब्हान व तआला का हुक्म है। अल्लाह सुब्हान व तआला फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फिस्सिल्म काफ्फा वला तत्तबिऊ खुतुवातिश शैतान, के मुसलमानों इस्लाम के अंदर क्या हो जाओ, मुकम्मल तौर से दाखिल हो जाओ और शैतान के कदमों की इत्तबा ना करो। तो कामिल इस्लाम क्या है, मुकम्मल इस्लाम क्या है, कौन बतलाएगा? यहाँ तो माशाल्लाह प्रोफेसर साहब ने बताया कि यहाँ से बनारस के लोग, बनारस से हमारा भी ताल्लुक रहा है, मैं बनारस में 9 साल रहा हूँ और जामिया सल्फिया बनारस से फारिग हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो यहाँ पर यानी बनारस के लोगों की काफ़ी तादाद है, और आप लोग तो उर्दू समझते भी होंगे कि नहीं समझते हैं, सब लोग उर्दू जानते हैं माशाल्लाह यहाँ पर, हैं तो आप लोग बताइए, आप लोग जवाब दीजिए, मैंने क्या पूछा अभी, हाँ कामिल इस्लाम क्या है, हाँ ज़िंदगी के तमाम शोबे। देखिए इस्लाम मुकम्मल है, मुकम्मल होने का मतलब यही है कि इस्लाम हमारी ज़िंदगी के हर शोबा को शामिल, कोई भी शोबा उससे खारिज नहीं, उसके अंदर अकीदा भी है, उसके अंदर इबादत भी है, उसके अंदर अखलाक मामलात भी है, उसके अंदर तालीम भी है, उसके अंदर फैमिली सिस्टम यानी हमारे घर का निज़ाम भी है, उसके अंदर सोशल सिस्टम हमारा समाजी निज़ाम भी है, उसके अंदर मैन्युफैक्चरिंग भी है, उसके अंदर ट्रेड भी है, उसके अंदर बिजनेस भी है, उसके अंदर इकोनॉमिक्स भी है, उसके अंदर साइंस भी है, उसके अंदर इंजीनियरिंग भी है, उसके अंदर क्या टेक्नोलॉजी भी है, यानी हमारी ज़िंदगी के जितने भी शोबे हैं सब के अंदर क्या इस्लामी अहकाम मौजूद हैं, और उन सब के अंदर क्या है, इस्लाम को नाफिज करना है। कोई आदमी ये ना सोचे कि इस्लाम सिर्फ तौहीद का नाम है या इस्लाम सिर्फ इबादत का नाम, हरगिज़ नहीं। अगर ये मिसअंडरस्टैंडिंग या गलत फहमी आपके अंदर मौजूद है तो आप उसको अपने जहन से निकाल दें। इस्लाम हमारी ज़िंदगी के हर शोबा को मौजूद है, और अपनी ज़िंदगी के हर शोबा के अंदर इस्लाम को नाफिज करना ज़रूरी है, तभी हम कामयाब हो सकते हैं, वरना हम कामयाब नहीं हो सकते। देखिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस के अंदर इरशाद फरमाया है, ये मुस्नद अहमद की रवायत है, अबू दाऊद के अंदर भी मौजूद है, और अल्लामा अलबानी ने इसको सही करार दिया। वो रवायत क्या है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक ज़माना ऐसा आएगा जब दुनिया की दूसरे कौमें मुसलमानों के ऊपर टूट पड़ेंगी, उनके ऊपर क्या करेंगे, हमला करेंगे, जैसा क्या के ज़माने में हो रहा है, हर तरफ से हमला हो रहा है, नसरानी भी हमला कर रहे हैं, यहूदी भी हमला कर रहे हैं, दूसरे कौमें भी हमला कर रहे हैं, मुसलमानों हर जगह मुसलमानों को क्या किया जा रहा है, उनके ऊपर हमला किया जा रहा है। तो दुनिया की सारी कौमें मुसलमानों पर टूट करेंगी। यूसुफ़न तदा अलैकुम कमा तदा अकलत इला कसतहा, जैसा कि कहता है एक दस्तरखान लगा दिया जाए और लोगों को बुलाया जाए कि आओ खाना खा लो, तो जब भूखे लोग रहते हैं तो क्या करते हैं, दस्तरखान के ऊपर टूट पड़ते हैं। तो उसी तरह से एक ज़माना आएगा जब दूसरी कौमें मुसलमानों के ऊपर टूट पड़ेंगी। तो जब सहाबे कराम ने इसको सुना तो उनको ताज्जुब हुआ, उन्होंने समझा कि उस ज़माने के अंदर मुसलमान कम हो जाएंगे, जब तादाद कम रहेगी तो लोग उनके ऊपर हमला करेंगे। तो उन्होंने पूछा, अमिन किल्लतिन यौमैज़िन नहनु या रसूलल्लाह, क्या उस ज़माने के अंदर हमारी तादाद कम हो गई अल्लाह के रसूल? तो आपने फरमाया, नहीं, ला बल अंतुम यौमैज़िन कसीर वलाकिन्नकुम ग़िसाउन कग़िसाइस्सैर, उस ज़माने में तुम्हारी तादाद कम नहीं होगी बल्कि तुम्हारी तादाद बहुत ज़्यादा होगी। आज के ज़माने में तादाद ज़्यादा है कि नहीं ज़्यादा है? ज़्यादा है, 2 बिलियन मुसलमान हैं, 57 ममालिक हैं,
दुनिया का हर चौथा शख्स क्या मुसलमान है, है? तो आपने फरमाया तुम्हारी तादाद कम नहीं होगी बल्कि तुम्हारी तादाद ज्यादा होगी, वलाकिन्नकुम गुसाउन का गुसाए सेल, लेकिन तुम्हारी हैसियत क्या होगी, तुम्हारी कदर कीमत क्या होगी, सैलाब के कूड़ा कटकट की तरह से होगी, खसो खाशाक की तरह होगी। जिस तरह से बारिश होती है और सैलाब आता है तो सैलाब अपने साथ क्या करता है, कूड़ा कटकट को बहा ले जाता है, बहा ले जाता है कि नहीं बहा ले जाता है, तो उसी तरह से तुम्हारी वैल्यू होगी, उसी तरह से तुम्हारी हैसियत होगी, दुनिया की कौमें तुम्हारी इज्जत नहीं करेंगे। गुस्सा उनका गुस्सा इससे छाक जो बन जाता है या जो कूड़ा करकट होता है सैलाब के अंदर, उसी तरह से मुसलमानों की हैसियत हो जाएगी। तो अल्लाह ताला क्या करेगा, आपने फरमाया वला यंज़िअन्नल्लाहु अल-महाबत मिन सुदूर आदाइकुम, कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला तुम्हारे यानी दुश्मनों के दिलों से हैबत को, तुम्हारी हैबत को निकाल देगा। हदीस के अंदर क्या आता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था उतीतु खमसन लम युतहुन अहदुन कबली, कि मुझे पांच चीज़ें ऐसी मिली हैं जो मुझसे पहले किसी दूसरी उम्मत को नहीं दी गई हैं। उनमें से एक चीज़ क्या है, नुसीरतु बिर्रुअब मसीरत शहरिन, कि मेरी मदद की गई है दुश्मनों के ऊपर अगर चे क्या हो, एक महीने के मुसाफत पर हो, यानी अगर हमारा दुश्मन एक महीने के मुसाफत पर है तो उसके दिलों के अंदर अल्लाह सुब्हानहु व तआला क्या करता था, मुसलमानों का खौफ मुसल्लत कर देता था, मुसलमानों की हैबत उनके दिलों के अंदर डाल देता था। लेकिन इस जमाने के अंदर क्या हो गया, क्योंकि हम नाम के मुसलमान हैं अमली मुसलमान नहीं, इसलिए अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने क्या किया उसके बदले के तौर पर वला यंज़िअन्नल्लाहु अल-महाबत मिन सुतूर आदाइकुम, कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने हमारे दुश्मनों के दिलों से हमारी हैबत को खींच लिया, खत्म कर दिया, हमारा रोबदाब जो था उसको अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने उनके दिलों से निकाल दिया। वला यक्ज़िफन्नल्लाहु अल-वहन फी कुलूबिकुम, और अल्लाह सुब्हानहु व तआला क्या करेगा, तुम्हारे दिलों के अंदर वहन डाल देगा। हैं, वहन क्या चीज़ होती है, सहाबे किराम ने सवाल किया तो आपने जवाब दिया हुब्ब दुनिया व कराहतुल मौत, कि तुम्हारे दिलों के अंदर दुनिया की मोहब्बत पैदा हो जाएगी और तुम मौत से नफरत करने लगोगे। तो आज के मुसलमान दुनिया की मोहब्बत के अंदर गिरफ्तार है या नहीं गिरफ्तार है, बल्कि बाद सूरतों में आजकल के मुसलमान काफिरों से भी, जिसने मुसलमानों को आखिरत की गफलत से क्या कर दिया है, आखिरत की तैयारी से गाफिल कर दिया है। आज मुसलमानों के पास जो है नमाज अदा करने के लिए टाइम नहीं है, आज मुसलमानों के पास जो है कुरान को सीखने के लिए टाइम नहीं है, आज मुसलमानों के पास जो है इस्लाम को सीखने के लिए टाइम नहीं। दुनिया का हर काम आजकल का मुसलमान कर लेगा, लेकिन इतना बेहया हो गया है, इतना बेशर्म हो गया है कि वो दीन को सीखने के लिए टाइम नहीं दे पाएगा। ये इस्लाम की नाकदरी नहीं तो और क्या है, आप खुद अंदाजा कीजिए। दुनिया के सबसे अच्छी किताब हमारे पास है, लेकिन कितने मुसलमान हैं जो इस किताब को पढ़ना जानते हैं। और ये उस उम्मत की बदबख्ती है, इस उम्मत की बदनसीबी है, ये उसकी शकावत है कि इतनी अफजल किताब होने के बावजूद वो उसको पढ़ना ना जाने। वो शख्स उससे बड़ा महरूम शख्स और कोई नहीं है जो कुरान की तलावत करना ना जानता, और जो आदमी तलावत करना जानता भी है उसको समझ के नहीं पढ़ता। तो जब समझ के नहीं पढ़ेगा तो उसका असर हमारे ऊपर क्या हो, हम दुनिया का हर काम कर लेंगे, लेकिन अगर कहा जाए कुरान पढ़ना सीख लो तो उसके पास, उसके लिए हमारे पास टाइम नहीं है। ये कुरान की बेइज्जती है, ये कुरान की तौहीन है, ये रसूल की तौहीन है कि हम उसकी सीरत को नहीं जानते हैं, इस्लाम की तौहीन है कि हम इस्लाम के बारे में नहीं जानते, फिर हम कहते हैं कि हम मुसलमान हैं, हम ऐसे मुसलमान हैं कि हमें तो चुल्लू भर पानी में डूब करके मर जाना चाहिए। आज हमारी जहनीत क्या बन चुकी है कि अगर हम कुरान को अपने किसी बच्चे को पढ़ाना चाहते हैं तो हम क्या करते हैं, अगर वहाँ पर कोई मस्जिद नहीं है, मदरसा नहीं, तो हम किसी मौलवी को अपने घर बुलाते हैं, और मौलवी घर बुला करके हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे को कुरान पढ़ा दे, बहुत अच्छी बात है, ये जज्बा क्या है, बहुत अच्छा जज्बा है, आप कुरान पढ़ाएं। लेकिन जब उस मौलवी को तनख्वाह देने की बात आती है तो क्या करते हैं, हमारा कलेजा फटने लगता है, हम ये चाहते हैं कि बस 200-400 में और राजी हो जाए, और उससे ज़्यादा नहीं हम उसको दे पाएंगे, हैं, ये तो हमारी जहनीत है। लेकिन अगर हमें अपने बच्चों को क्या बनाना है, डॉक्टर बनाना है, इंजीनियर बनाना है, UPSC एग्ज़ाम पास कराना है, उसको MBA कराना है, और नीट का एग्जाम पास करवाना है, और क्या DM बनाना है, SP बनाना है, तो हम क्या करेंगे, हम अपने बेटे को साइंस पढ़ाने के लिए ट्यूटर के यहाँ भेजेंगे, फिजिक्स पढ़ाना हो, केमिस्ट्री पढ़ाना हो, बायोलॉजी पढ़ाना हो, मैथ पढ़ाना हो, कोई भी मॉडल सब्जेक्ट पढ़ाना हो, तो हम उसको क्या करेंगे, हाँ जो कोचिंग सेंटर है वहाँ पर भेजेंगे, और वहाँ पर एक दो हज़ार नहीं, लाखों रुपया आसानी से निकाल करके अपनी जेब से दे देंगे। ये हमारी जहनीत बन चुकी है मुसलमानों की, हैं, इससे बड़ी तौहीन दीन इस्लाम की क्या है। अगर हम इस्लाम की अजमत को जानते, अगर हम कुरान की अजमत को जानते, अगर हम उसकी अहमियत को जानते, तो कुरान ये दुनिया का सबसे अफजल इल्म, हम उसके लिए पैसा खर्च करते हैं। ये सिर्फ मौलवी की तौहीन नहीं है बल्कि कुरान की तौहीन है जो हम लोग अमली तौर पर अंजाम दे रहे हैं। कुरान ये दुनिया का सबसे अफजल इल्म है,
ये दुनिया की सबसे अच्छी किताब है। हमें तो चाहिए कि हम उसके सीखने सिखलाने के लिए सबसे ज्यादा खर्च करें। खैरकुम मन तअल्लमल कुरान अल्लमा, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। आपने ये नहीं कहा कि जो डॉक्टर बन जाए या जो डीएम बन जाए या जो एसपी बन जाए या जो सीएम बन जाए या जो पीएम बन जाए वो दुनिया का सबसे अफजल शख्स है। आपने फरमाया दुनिया का सबसे अफजल शख्स जो कुरान को सीखता है, जो पढ़ता पढ़ाता है, हैं आलिम मुफ्ती फकी हाफिज, ये दुनिया का सबसे अफजल शख्स है। हैं आपने ये फरमाया। ये तो इस उम्मत की बदबख्ती है, ये उस उम्मत की बदनसीबी है जो अपने उलमाए कराम की भी इज्जत नहीं करती, अपने फकीहान एदाम की भी इज्जत नहीं करती, अपने हफाज कराम की भी इज्जत नहीं करती। खैर ताली एक हाथ से नहीं बचती है, उलमाए कराम के अंदर भी फकाए के अंदर भी कुछ खराबियां पैदा हो गई। अगर उन खराबियों को दूर करेंगे तो अल्लाह सुब्हान तआला ने उनको जो सोशल स्टेटस दिया है, जो समाजी मरतबा दिया है, इंशाअल्लाह उस समाजी मरतबा उनको हासिल है। समाज के अंदर भी, सबके अंदर, इसके अंदर जो हुक्मरान हैं, इसके अंदर जो उलमा हैं, इसके अंदर जो पब्लिक है, इसके अंदर जो एजुकेटेड यानी तबका है, सबके अंदर खामियां मौजूद हैं। सबको अपने अपने खामियों को दूर करने की जरूरत है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हुब दुनिया व कराहतुल मौत, ये दुनिया की मोहब्बत, इंसान मादा परस्त हो जाएगा, आखिरत से गाफिल हो जाएगा, अपनी सारी तवज्जो क्या करेगा, इसी दुनिया के कमाने पर लगा देगा, जैसा कि आजकल मुसलमानों की हालत। और जब दुनिया की मादा परस्ती पैदा हो जाएगी, दुनिया की मोहब्बत पैदा हो जाएगी, तो मौत से नफरत क्या हो जाएगी, लाजमी हो जाएगी। हमारे इस्लाम मौत से डरते थे? नहीं। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया अहे रसूल मौत तू हब लकल हयात, कि तुम मौत के हरीस बन जाओ, और जितने तुम मौत के हरीस हो गए तुमको अल्लाह सुब्हान तआला जिंदगी अदा करेगा। लेकिन आज का मुसलमान ये मौत से भागता है। तो आपको पता चल गया कि हमारे अंदर खराबी क्या है। हमारे अंदर खराबी ये मादा परस्ती है, ये दुनिया परस्ती है, दुनिया की मोहब्बत है, जिसने हमको आखिरत से गाफिल कर दिया है और हमको क्या बना दिया है, बेअमल बना दिया है, और बदअमली हमारे अंदर पैदा कर दी है। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूँ, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तशरीह कर दी है। और आपने बताया कि उस जमाने का मुसलमान वसा उनका वसा सेल हो, उसकी कोई वैल्यू नहीं हो। तो मुकम्मल इस्लाम को नाफिज करना क्या जरूरी है। इसी तरह से आप देखिए ये सूरह बकरा की आयत नंबर 84 और 85 है, उसके अंदर अल्लाह सुब्हान बहुत सारी आयतें हैं, मैं इन सब को तफासिल के साथ आपके साथ बयान नहीं कर सकता हूँ, लेकिन सूरह बकरा की आयत नंबर 84 और 85 पढ़िए, जो कि यहूदियों के बारे में और यहूदियों के जरिए से अल्लाह सुब्हान तआला ने हमको समझाया है। मैं आयत नहीं पढ़ूंगा, उसके अंदर अल्लाह सुब्हान तआला ने उनको तीन चीज़ों का हुक्म दिया था, जो इन आयतों के अंदर तज़किरा किया गया है। वो भी अपने ज़माने के मुसलमान थे, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को उनकी तरफ महबूस किया गया था, उनके ऊपर किताब तौरात नाज़िल की गई थी। तीन चीज़ों का आर्डर अल्लाह सुब्हान तआला ने उनको दिया था। एक ये कि तुम आपस में कत्ल खुरेजी नहीं करना, दूसरे अपने भाइयों को उनके घरों से नहीं निकालना, तीसरे जब तुम्हारा कोई भाई कैदी बना करके लाया जाएगा तो तुम क्या करना, तुम उसको फिदिया दे करके छुड़ा लेना। लेकिन उन्होंने दो बातों पर अमल नहीं किया, सिर्फ एक बात के ऊपर अमल किया, यानी आपस में लड़ते रहे जैसा कि आजकल मुसलमान लड़ते हैं, और अपने भाइयों को उनके घरों से निकालते रहे। जब दोनों में लड़ाई होती, जो जीत जाता वो क्या करता, उसको उसके घर से निकाल देता, उसको शहर बदर कर देता, दूसरी जगह भेज देता। लेकिन जब उनका कोई भाई कैदी बना करके लाया जाता तो उसको फिदिया दे करके छुड़ा लेते थे, ये अल्लाह सुब्हान तआला ने फरमाया था। अब आप आगे सुनिए, आगे सुनिए और बहुत ही गौर से सुनिए, और उसके अंदर आपको जवाब मिल जाएगा कि आजकल के ज़माने में मुसलमानों की जो हालत है वो क्यों हुई। तो अल्लाह ताला फरमाता है अफतुमिनून बिबादिल किताब व तकफुरून बिबाद, ऐ यहूदियो क्या तुम किताब के कुछ हिस्सा पर ईमान रखते हो और किताब के कुछ हिस्से का इनकार करते हो, यानी जो तुम्हारी मर्जी के अंदर आया उसके ऊपर अमल कर लिया, और जो तुम्हें पसंद नहीं आया उसको क्या कर दिया, छोड़ दिया। ये मनमानी नहीं चलने वाली है। हम अल्लाह ताला के गुलाम हैं, या अल्लाह की बनाई हुई शरीयत है, ये हमारी शरीयत नहीं है, हैं? और इनकार करना क्या, अमली तौर पर इनकार कर, प्रैक्टिकली, हैं? ये नहीं कि उन्होंने जुबान से कहा हो, जैसे कि आजकल आप किसी मुसलमान से पूछें कि नमाज फर्ज है कि नहीं फर्ज है, तो इकरार करेगा कि नमाज फर्ज है, अगर जो क्या करता हो वो नमाज का इनकार ना करता हो जुबानी तौर पर, लेकिन अमली तौर पर क्या कर रहा है, वो अमली तौर पर नमाज का इनकार कर रहा है। तो यहूदी भी यही करते थे कि अमलन उसको नाफिज नहीं करते थे, इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया अफतुमिनून बिबादिल किताबी व तकफुरून बिबाद। उसके बाद आगे सुनिए फमा जज़ाउ मन यफ़अलु ज़ालिका मिनकुम इल्ला ख़िज़्युन फिल हयातिद दुनिया, लिहाजा तुम में से जो शख्स ऐसा करता है कि शरीयत के अंदर अपनी मनमानी चलाता है, बाद चीज़ों पर अमल करता है, बाद चीज़ों को छोड़ देता है, उसको क्या सजा होनी चाहिए, उसकी सजा यह है कि इसी दुनिया के अंदर उसको जलील कर दिया जाए, उसको रुसवा कर दिया जाए। तो यहूदियों के ऊपर अल्लाह ताला ने कई बार अजाब भेजा, कभी बख्त नसर ने उनको तबाह किया, कभी रोमन एम्पायर ने उनको तबाह बर्बाद कर दिया, और यरूशलेम की ईंट से ईंट बचा दी, और उनका जो अलम मुकद्दस था उसको भी उठा करके ले गए।
اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کے اوپر ذلت کو کیا کر دیا, مقدر کر دیا اس دنیا کے اندر, الا بحبل من اللہ ومن الرسول. اسی طرح سے اور پھر مسئلہ ہی نہیں ہے, مسئلہ آسان ہوتا اگر اسی دنیا کے اندر عذاب اللہ تعالیٰ کی نازل ہو جائے اور انسان کو چھٹکارا مل جائے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يُرَدُّونَ إِلَىٰ أَشَدِّ الْعَذَابِ. یہاں پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اشد کا لفظ استعمال کیا ہے کہ قیامت کے دن بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان کو سخت ترین عذاب دے گا, سخت ترین عذاب. یعنی دنیا کے اندر جو سزا ہے بھی اور آخرت کے اندر بھی سزا ہے. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ, اور جو کچھ تم لوگ عمل کرتے ہو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس سے غافل نہیں ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہودیوں کے ذریعے سے مسلمانوں کو پیغام دیا ہے کہ اے مسلمانوں, اگر تمہارے اندر یہودیوں کی صفت پیدا ہوگی, غیر مسلموں کی صفت پیدا ہوگی, نصرانیوں کی صفت پیدا ہوگی, تو تمہاری بھی وہی حالت ہوگی جو یہودیوں کی حالت ہوئی تھی. اور آج وہی صفت مسلمانوں کے اندر پائی جاتی ہے. مسلمان بھی کیا کرتے ہیں, بعض چیزوں کے اوپر عمل کرتے ہیں اور بعض چیزوں کے اوپر عمل نہیں کرتے ہیں, وہی چیز ہے. لہذا جو عذاب یہودیوں کے اوپر نازل ہوا وہی عذاب ہم مسلمانوں کے اوپر نازل ہو رہا ہے, ہم اس کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. اور انکار کرنا, اگر آپ عملی طور پر کسی چیز کو نافذ نہیں کرتے ہیں تو یہ بھی انکار کرنا ہے, اگرچہ ہم اپنی زبان سے کیا کریں اس کا انکار نہ کریں. جیسا کہ حدیث کے اندر آیا ہے, حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل امتی یدخلون الجنہ الا من ابا, کہ میرے امت کا ہر فرد جنت کے اندر داخل ہوگا مگر جس نے انکار کیا. صحابہ کرام کو تعجب ہوا, اے اللہ کے رسول, جب کوئی آپ کے اوپر ایمان لے آیا تو آپ کا کیسے انکار کرے گا؟ اگر کسی نے آپ کا انکار کر دیا اس کا مطلب اسلام سے خارج ہو جائے گا, پھر آپ کا امتی کیسے رہ گیا؟ کل امتی, میری امت کا ہر فرد جنت کے اندر داخل ہوگا الا من ہوگا. تو صحابہ کرام نے پوچھا قیل ومن یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول, آپ کا انکار کون کرے گا؟ تو آپ نے فرمایا من اتانی فقد دخل الجنہ ومن اسانی فقد ابا, کہ جس نے میری اطاعت کی, اور بھی ہر چیز کے اندر, صرف توحید کے اندر نہیں, صرف عبادت کے اندر نہیں, بلکہ زندگی کے ہر گوشے کے اندر جس نے میری اطاعت کی اس نے وہ جنت کے اندر جائے گا. ومن اسانی فقد ابا, اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے انکار کیا. تو نافرمانی کرنا, پریکٹیکلی کسی چیز کو نافذ نہ کرنا, یا اللہ کے رسول کا انکار کرنا, یا عمل انکار کرنا ہے, پریکٹیکلی انکار کرنا ہے. آپ اگر جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو نہیں مانتے ہیں, نماز نہیں پڑھتے ہیں, روزہ نہیں رکھتے ہیں, صدقہ خیرات نہیں کرتے ہیں, یا جھوٹ بولتے ہیں اور زناکاری کرتے ہیں, سود لیتے ہیں, سودی کاروبار کرتے ہیں, حرام کاروبار کرتے ہیں, تو یہ تمام چیزیں کیا ہیں؟ یہ تمام چیزیں انکار کے اندر آ جاتی ہیں. اور جب انکار کے اندر آ گیا تو اس کا مطلب یہ کہ آپ کا ٹھکانہ کیا ہے؟ جہنم ہے, نعوذ باللہ. اور یہ کیا ہے؟ یہ بخاری کی روایت ہے. ومن اسانی فقد ابا, رواہ البخاری, یہ بخاری کی روایت. تو انکار کرنا, یہ صرف زبان سے انکار کرنا ضروری نہیں ہے, بلکہ عملاً اگر آپ کسی چیز کے اوپر عمل نہیں کرتے ہیں تو بھی کیا ہے؟ وہ بھی انکار کے زمرے میں آ جاتا ہے. تو عمل کے بارے میں بہت ساری احادیث ہیں, بہت ساری روایات ہیں. میں نے قرآن کی کئی آیتیں آپ کے سامنے پیش کی تھیں, اگر میں ان سب کو بیان کروں گا تو بہت ٹائم لگے گا. میں نے عمل صالح کی اہمیت و فضل کے بارے میں 5 قسطوں کے اندر اپنی ویب سائٹ میں بہت تفصیل کے ساتھ لکھا ہے, آپ وہاں جا کر کے مطالعہ کر سکتے ہیں. میرا ویب سائٹ ہے www.drmannan.com drmannan.com. آپ میں موبائل استعمال کرتے ہیں, آپ گوگل کے اندر سرچ بھی کیجیے گا, وہاں پر بھی آ جائے گا. ڈاکٹر عبدالمنان محمد شفیق مکی, آپ کوئی بھی لکھ دیں, اسلام میں عمل صالح کی کیا اہمیت فضیلت ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایمان کو عمل صالح کے ساتھ کیوں جوڑا ہے, اس کا دلالت اور مفہوم کیا ہے, اور دنیا کی دوسری سب سے بڑی نعمت کیا ہے, اسلام یعنی عمل کرنا ہے, کیا ہے یعنی عمل کرنا ہے, اور چوتھی چیز کیا ہے, عمل صالح کے بے شمار فوائد, اثرات اور اس کے نتائج کیا ہیں. اسی طرح سے عمل صالح سے متعلق جو 71 آیتیں ہیں ان کو میں نے ایک ساتھ جمع کر دیا ہے. تو یہ 5 چیزیں 5 قسطوں کے اندر میں نے لکھا ہے, اگر میں اس کو یہاں پر بیان کروں گا تو اس کے لیے 1-2 گھنٹہ 3 گھنٹہ اور چاہیے, لیکن میں مختصر طور پر آپ کو بتا دیتا ہوں کہ عمل کی اتنی زیادہ اہمیت ہے. جو ایک آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی تھی کہ عمل صالح, ایمان عمل صالح ہے, تبھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کو اس دنیا کے اندر خلافت عطا کرے گا, آپ کو سلطنت عطا کرے گا, آپ کو زمین کے اندر قوت اور طاقت عطا کرے گا. قرآن مجید کی 40 سورتوں کی 71 آیتوں کے اندر کتنی سورتیں ہیں؟ 40 سورتیں ہیں, کتنی آیتیں ہیں؟ 71 آیتیں ہیں, جس کے اندر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ایمان اور عمل صالح کو ایک ساتھ ذکر کیا, اس کو آپس میں جوڑا ہے. اس سے ہمارے علماء کرام کا کہنا ہے کہ جس طرح سے کسی غیر مسلم کا عمل, نیک عمل بغیر ایمان کے بیکار ہے, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے, اسی طرح سے مسلمان کا ایمان بھی خاص طور سے اس دنیا کے اندر اس کو کوئی فائدہ دینے والا نہیں ہے جب تک کہ وہ کیا کرے گا, عمل نہیں کرے گا, عمل نہیں کرے گا. آپ اس کا خود مطالعہ کیجیے. اور اسی طرح سے ہمارے علماء کرام کا کہنا ہے کہ دنیا کی دوسری سب سے بڑی نعمت کیا ہے, کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کسی کو عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے. حدیث کے اندر آیا ہے
कि इन अल्लाह इदारात ब्याब बिन खैर इस्तेमाल हो, कि जब अल्लाह सुब्हान तआला का इरादा किसी इंसान के साथ खैर का होता है तो अल्लाह सुब्हान तआला उसको इस्तेमाल करता है। साहब इकराम ने आप सवाल किया वो कैफ इस्तेमाल हो या रसूलल्लाह, ऐ अल्लाह के रसूल कैसे इस्तेमाल करता है, तो आपने जवाब दिया युवफ़िकहु लिअमलिन सालिहिन क़ब्ला अल-मौत, कि अल्लाह सुब्हान तआला उसको मौत से पहले तक नेक काम की तौफीक अता करता है। इसीलिए हमारे उलमा इकराम का कहना है कि दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी नेमत ईमान के बाद क्या है, कि किसी इंसान को अल्लाह सुब्हान तआला की तरफ से खैर के काम की तौफीक हो। अगर अल्लाह सुब्हान तआला किसी को कार्य खैर की तौफीक नहीं देता है तो इसका मतलब यह है कि वो गुनाह के अंदर मुब्तला है, और ये अज़ाब है अल्लाह सुब्हान तआला का जो इसी दुनिया में इंसान के ऊपर नाज़िल हो रहा है। यह अज़ाब है, मैं तफसील के अंदर नहीं जा सकता हूँ, लेकिन आप इसको जा करके पढ़िए। और अमले सालेह के जो बेशुमार असरात, उसके फवायद, उसके नतायज अल्लाह सुब्हान तआला ने इस आयतों के अंदर बयान किए हैं, उसको आप 28 बार, एक दो बार नहीं, इन्नल्लज़ीना आमनू वअमिलुस सालिहात उलाइका असहाबुल जन्नत हुम फीहा खालिदून, अल्लाह सुब्हान तआला ने 28 आयतों के अंदर जन्नत के अंदर दाखिले को अमले सालेह को शर्त करार दिया है। ये अल्लाह तआला के सुपुर्द है। हो सकता है हमारा अकीदा सही है, हमारे अमल के अंदर खराबियां हैं, लेकिन अगर आप शिर्क नहीं करते हैं तो अल्लाह सुब्हान तआला के जिम्मे है। अगर कोई आदमी मुशरिक होकर मरता है, तौबा नहीं करता है, तो अल्लाह सुब्हान तआला उसको माफ़ नहीं करेगा, लेकिन अगर कोई आदमी तौबा कर लेता है तो भी अल्लाह सुब्हान तआला उसको बख्श सकता है। इसी तरह से आपके अमल के अंदर कभी है तो अल्लाह तआला के ऊपर है। अल्लाह तआला हो सकता है आपको जहन्नम के अंदर दाखिल करे, या हो सकता है आपको जहन्नम के अंदर दाखिल ना करे, या हो सकता है जहन्नम के अंदर दाखिल करे फिर उसके बाद जो आपको निकाल दे, लेकिन अल्लाह सुब्हान तआला अहकमुल हाकिमीन है, अल्लाह सुब्हान तआला आदिल आदलीन है, वो सबके साथ क्या करेगा, फैसला करेगा। तो उलाइका असहाबुल जन्नत 28 आयतों के अंदर, एक दो आयतों के अंदर नहीं। और फिर आप ये बताइए कि हम तो दावा करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती है, उन चीज़ों को छोड़ दीजिए, अब टाइम नहीं है, हम आप दावा करते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबे किराम का अकीदा सही था कि नहीं सही था, हैं? और आप अमल करते थे नहीं अमल करते थे, हैं? आपसे ज़्यादा अमल करने वाला कोई इस दुनिया के अंदर पैदा ही नहीं, सहाबे किराम से बेहतर कौम इस दुनिया के अंदर कोई पैदा ही नहीं, न क़यामत तक पैदा होगा। तो जब वो लोग अमल करते थे तो हमें अमल करने की जरूरत है या नहीं जरूरत है, या हम बगैर अमल किए हुए दुनिया को फतह कर लेंगे, हैं? दावा तो करते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में उम्मान के बादशाह जुलंदी ने फरमाया, जबकि वो काफिर था, जब हजरत अमर इब्न आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उसके पास नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खत लेकर के पहुंचे तो उसने कहा कि मैं जानता हूँ आप सच्चे नबी हैं, क्यों? क्योंकि जब आप किसी चीज़ का हुक्म देते हैं तो सबसे पहले उसके ऊपर अमल करते हैं, और जब आप किसी चीज़ से रोकते हैं तो सबसे पहले आप उससे रुक जाते हैं। यह आपकी नबूवत की, आपकी रिसालत की सदाकत की दलील है। और हम मुसलमान क्या करते हैं, आपके खिलाफ करते हैं, करते हैं कि नहीं करते? तो हमारे असरात को जो गलबा मिला इसी वजह से मिला। और आप ये भी जान लिए, कोई भी मुसलमान उस वक्त तक मुत्तकी नहीं हो सकता है जब तक कि वो अमल नहीं करेगा, हैं? आज आप भूलते रहिए, लाखों के अंदर हो सकता है आपको कोई मुत्तकी मुसलमान मिल जाए, वरना कोई मुत्तकी मुसलमान मिलेगा ही, क्योंकि तकवा की जो सबसे अच्छी तारीफ है, जो सबसे आसान तारीफ है, वो क्या है? अल इतियान बिल मारूफ, जितने भी अहकामात हैं उन अहकामात को आप नाफिस करें, वल इस्तनाब अन नवाही, जो मनियात हैं उससे आप क्या करें, रुक जाए। दोनों चीज़ें हैं, अमल भी करना है और रुकना भी है बुराइयों से। तो आप भूखते रहिए, कितने मुसलमान आपको मिलेंगे, हैं? जो कि क्या है, ये इन सिफात के जामे हैं। तो अमल की बहुत ज़्यादा अहमियत, मैं उसको जो है यहाँ पर मुकम्मल तफसील के साथ बयान नहीं कर सकता हूँ। इसी तरह से मुकम्मल इस्लाम को नाफिज करना आपके लिए खुलूफ इसल में काफा मुकम्मल तौर से, उन्हीं में क्या दाखिल है, अब चंद बातें मैं उसके बाद भी कह देता हूँ 10-15 मिनट के अंदर, उसके बाद मैं अपनी बात खत्म करूँगा। उसी में ये भी शामिल है कि आपके घर का पूरा निज़ाम, आपके घर का पूरा सिस्टम, इसी तरह से आपके समाज का पूरा निज़ाम, आपके समाज का पूरा सिस्टम क्या होना चाहिए, इस्लाम के मुआफिक होना चाहिए, हैं? इस तरह से जो रसूम रवाज, जो रिचुअल्स, जो बैड कस्टम्स, जो ट्रेडिशंस, अन इस्लामिक ट्रेडिशन हमारे समाज माशरे के अंदर पाए जाते हैं, उनका भी छोड़ देना ज़रूरी है। बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमारे अंदर गैर मुस्लिमों से चली आ रही हैं, उनको भी छोड़ देना ज़रूरी है। हमारे आबा अजदाद से चली आ रही हैं, उसको भी छोड़ देना ज़रूरी है। इस्लामी भाइयों और बहनों, जो रसूम रवाज हैं हम मुसलमानों के अंदर, वो दो तरह के हैं। एक तो वो है जो एक मुसलमान इबादत समझ करके अल्लाह सुब्हान तआला की रजामंदी के लिए दीन समझ करके अंजाम देता है, जिसको हम आज के इस्लाम में बिदात कहते हैं, और ये वादे हैं आप लोग सुनते रहते हैं, लिहाजा इसको बयान करने की ज़रूरत नहीं। बिदात क्या हराम है, और अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का फजल है कि अपने आप को जो सलफी कहते हैं, जो अहले हदीस कहते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह इन बिदात से, इन खुराफात से दूर रहते हैं। लेकिन दूसरे किस्म के जो रस्म रवाज हैं, जो रिचुअल्स हैं, जो हैबिट्स हैं, जो आदत के तौर पर मनाए जाते हैं, जिनका मकसद जो है अल्लाह सुब्हान तआला की इबादत नहीं होती है या उसकी रजामंदी नहीं होती है, बल्कि एज ये हैबिट उसको क्या करते हैं, हम फॉलो करते हैं, उसको मनाते हैं,
उन रसूम और रवाज में सबसे ज्यादा वो शादी ब्याह के अंदर पाए जाते हैं, मैरिज के अंदर पाए जाते हैं। मिसाल के तौर पर क्या है, जहेज लेना और देना है। जहेज लेना और देना इस्लाम का इससे कोई ताल्लुक नहीं है, जहेज सरासर हराम है। आप चाहे मांग कल कर लें या कोई अपनी खुशी से दें, दोनों सूरतों में क्या हराम। जो आदमी जहेज लेता है वो क्या हराम खाता है, है? और जो जहेज देता है वो भी हराम काम करता है, किसी भी सूरत में से नहीं। अल मारूफ उर्फन कल मशरूत शर्तन, अगर कोई आदमी आप कह रहे खुशी से दे रहा हूँ वो भी हराम। क्यों? अलमारूफ शर्तन कल मशरूत, अलमारूफ उर्फन कल मशरूत शर्तन, जो चीज़ उर्फ के अंदर मारूफ हो गई वो चीज़ क्या हो गई, शर्त लगाने की तरह से हो गई, शर्त लगाने। क्योंकि उसके ऊपर क्या होता है, एक सोशल प्रेशर होता है, समाज का एक दबाव होता है, आदमी कहता है हमारी नाक कट जाएगी, लोग हमको क्या कहेंगे, रियाकारी, नमूद, शोहरत, ये सब सबब होता है उसके पीछे। और इस्लाम के अंदर उसका कोई कसब नहीं पाया जाता है। इसी तरह से बारात जाना, बाराती बनकर के खाना खाना, ये सब क्या चीज, ये सब भी सरासर नाजायज और हराम, सरासर नाजायज हराम। हम मुसलमान कितने बेगैरत हैं, कितने बेहया, कितने बेशर्म हैं कि एक शख्स जो अपनी लड़की आपको दे रहा है, हम उससे मुतालबा करते हैं कि हमारे बारातियों की ज़ियाफ़त करो। हम सब मुसलमान बुखारी पढ़ते हैं, मुस्लिम पढ़ते हैं, तिर्मिज़ी, नसी, अबू दाऊद पढ़ते हैं और दावा करते हैं मुसलमान हैं। क्या आपने कभी देखा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चार लड़कियों की शादी हुई, कोई बारात लेकर के आया था? क्या सहाबे कराम के घर कोई बारात आता था? ये सब हिंदुआना रस्म है जो हमारे घरों के अंदर मौजूद है। इसी तरह मंगनी हुआ और मेहंदी पिसाई हुई, जूता चुराने का मसला हुआ, और दुनिया के मालूम नहीं कौन से रसूम रवाज पाया जाता। इन तमाम रसूम और रवाज का छोड़ देना हमारे जरूरत। मैंने इसके बारे में भी 3 किस्तों के अंदर अपने वेबसाइट पर लिखा है और एक मजल्लात मजल्ला नूर में भी शाया हुआ है। आप अगर इसको गूगल के अंदर सर्च करेंगे इस्लाम में रसूम रवाज और आदात और तकालीद का हुक्म, तो इसको भी आप वहाँ पर जाकर के पढ़ सकते हैं और आप इसको पढ़िए, जरूर बजरूर पढ़िए। मैंने बहुत सारे हमारे उलमा इसके अंदर तसव्वुर रखते हैं और कह देते हैं ये चीज़ आदत है इसलिए इसको करना क्या है जायज़ है, जबकि हरगिज़ ऐसा नहीं। क्योंकि अगर इसके हम असरात का जायजा लेते हैं, इसी तरह से जो इस्लामी उसूल हैं, जो इस्लामी ज़वाबित हैं, जो इस्लामी लाज हैं, जब हम उससे का मुकारना करते हैं तो ये सरासर इस्लाम के खिलाफ वक्त होता है। इस्लाम में इन चीज़ों के लिए ज़रा बराबर कोई गुंजाइश नहीं। इसके अज़रार, इसके नुकसानात इतने ज़्यादा हैं जिसको हराम करार देने के लिए काफ़ी हैं, खास तौर से सत्य ज़राए के तौर पर। मैंने उसमें अल्लामा इब्ने बात का, शेख साले बिन हमैद का और दूसरे साले बिन उसैमीन का, सबके अकवाल को मैंने उसके अंदर जिक्र किया है। बहुत सारी चीज़ें, अल्लामा इब्ने बात का कहना है कि ऐसी आदत, ऐसी तकलीद, कोई भी आदत हो, कोई भी रस्म रवाज हो, हमें उसको इस्लाम की शरीयत के मुताबिक उसका जायजा लेना ज़रूरी है। अगर शरीयत उसका इकरार करती है तो हम उसके ऊपर अमल करेंगे, अगर शरीयत उसका इकरार नहीं करती है तो हम उसके ऊपर क्या करेंगे, अमल नहीं करेंगे। कोई भी चीज़, कोई भी आदत, कोई भी तकलीद। और इसी तरह से अहले इल्म ने, अहले इल्म वक़द अद्दा अहले इल्म अत्तमस्सुक बिल आदात व तकालीद व आराफ अल्लती तशक्कुल अन्नास, कि ऐसी आदतें, ऐसे आराफ जिसमें लोगों के लिए क्या है, मशक्क़त है, हैं उसके ऊपर अमल करने में, और ये जो आज के रस्म रवाज हैं उसमें बहुत ज़्यादा क्या है, मशक्क़त पाई जाती है। तो जिसके अंदर मशक्क़त पाई जाती है वह तवद्दी अल मफ़सदा, और जो फसाद तक ले जाती हैं, और तौक़िफ़ुल हरज, या वो हरज के अंदर वाक़ई करती हैं, और तवद्दी अल शिक़ाक वन्निज़ा, या लड़ाई और झगड़े तक ले जाती हैं, इन तमाम चीज़ों का छोड़ देना क्या है, ज़रूरी है। यानी अगर जो इस्लाम दीन, इस्लाम ने दीन को बहुत आसान, इस्लाम में दीन बहुत ही आसान, अल्लाह सुब्हान तआला ने दीन को बहुत ही आसान बनाया, दीन को बहुत ही आसान बनाया, और हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने रसूम रवाज के जरिए से, उसके बंधनों के जरिए से हमने शादी को बहुत ज़्यादा मुश्किल बना दिया, शादी को बहुत। इस्लाम का जो उसूल है इन दीन इसरुन, कि दीन आसान, उसी के तहत ये इस्लाम ने शादी को आसान बनाया। शादी के अंदर क्या है, सिर्फ 4 चीज़ें हैं, ईजाब कबूल हो गया, निकाह पढ़ा दिया गया, गवाह आ गए, आपने महर मुतय्यन कर दिया, और क्या, वलीमा कर दिया, बस। 10,000 के अंदर भी, 5,000 के अंदर भी शादी हो सकती है, लेकिन आज मुसलमानों ने शादी को रिया नमूद का जरिया बना दिया है, और शोहरत का जरिया बना दिया है, और जो चीज़ जितनी आसान थी उसको उतनी ज़्यादा मुश्किल बना दिया। इसके अज़रार क्या हैं, इसके नुकसान क्या हैं, वो बहुत ज़्यादा है। एक तो ये कि इससे हमारे समाज और माशरे के अंदर बहुत सारे लड़कियों की शादी नहीं हो पा रही है, बहुत सारे लड़कों की शादी नहीं हो पा रही है, उससे जनाकारी फैल रही है, नाजायज ताल्लुकात फैल रहे हैं, जो सबसे बड़ा नुकसान है। इसी तरह से इसराफ और तबजीर हमारे समाज के अंदर पैदा हो रहा है। जो मालदार लोग हैं वो खूब ज़्यादा इसराफ करते हैं। आप ये जान लीजिए कि जो आप हलाल चीज़ के अंदर अगर हद एतदाल से तजावज़ करते हैं तो अभी नाजायज इसराफ। इसी को कहा जाता है कि आप हलाल उमूर के अंदर भी क्या करें, तजावज़ करें, हद एतदाल से तजावज़ करते हैं। और आप ये जान लीजिए कि आप ये जो पैसा है ये अल्लाह की अमानत है आपके पास, आपको एक एक पैसे का हिसाब क़यामत के दिन देना पड़ेगा। और वो कौम कभी कामयाब नहीं हो सकती है जो अपने बच्चों और बच्चियों की तालीम से ज़्यादा उनकी शादी ब्याह पर खर्च करती है। और हम कैसे मुसलमान हैं,
हमारे हिंदुस्तान के अंदर 60-70% मुसलमान गरीब हैं, वो बिलो पावर्टी लाइन खत्ते गुरबत से नीचे जिंदगी गुजार रहे हैं। और आप कैसे बर्दाश्त कर पाते हैं कि हम शादी के अंदर फजूल खर्ची करें, और आपका भाई जो भूखा सो रहा है आपके शहर के अंदर, उसके पास एक टाइम खाना खाने के लिए नहीं, और आप उसके अंदर इसराफ कर रहे हैं, फिर कहते हैं कि हम मुसलमान। इन तमाम चीज़ों का हिसाब आपको क़यामत के दिन देना पड़ेगा। मेरे पास टाइम नहीं है कि मैं उसको और तफसील के साथ बयान करूँ, लेकिन इसके नुकसान बहुत ज़्यादा है। सिर्फ 3 साल का स्टेटिक्स, 3 साल का आदत शुमारी बयान करता है कि 25,000 लड़कियों ने जहेज की वजह से खुदकुशी की, जहेज की वजह से। नहीं? कितने माँ बाप ऐसे होते हैं जो जहेज के बारे में सोच सोच करके बहुत सारे लोगों का हार्ट अटैक हो जाता है, इस दुनिया से चले जाते हैं। है? बहुत सारे माँ बाप ऐसे होते हैं जो इसके लिए क्या करते हैं, कर्जा लेते हैं, वो भी सूदी कर्जा लेते हैं बैंकों से, उनकी जिंदगी तबाह और जीर्ण हो जाती है। तो इसके बहुत ज्यादा नुकसान है, खासतौर से गरीबों पर इसके नुकसान बहुत ज्यादा पड़े। उसके बावजूद अगर कोई जायज कहता है तो बेवकूफ शख्स, इसको हम किसी सूरत में जायज करार नहीं दे सकते। इसको समाज और माशरे से खत्म करना जरूरी है। एक लानत है, एक नासूर है जो मुसलमानों के अंदर मौजूद है। इसलिए उलमाए किराम का कहना है कि इन्नल आदात व तकालीद वल आराफ अल्लती तुखालिफ शरअल्लाह हुक्मुहु मुखालफत ज़ाहिरा, कि ऐसे आदात, ऐसे आराफ, ऐसी तकालीद जो अल्लाह के शरीयत के ज़ाहरी तौर पर मुखालिफ हैं, ज़ाहरी तौर पर। कुरान में कुछ हुक्म है, आप उसके बिल्कुल उल्टा करते हैं। मिसाल के तौर पर आज हम मुसलमानों के अंदर बहुत सारे लोग क्या करते हैं, अपनी बेटियों को वरासत के अंदर उनका हक नहीं देते। ये आदत बन गया है, चलन बन गया है, अक्सरियत मुसलमानों की अपनी बेटियों को उनका हक नहीं देती। सरासर हराम है, नाजायज है। आप खुद हराम खाते हैं, अपने बच्चों को हराम खिलाते हैं। और यही नहीं बल्कि ये जहन्नम तक ले जाने वाली चीज़ है। अल्लाह सुब्हानहु तआला कुरान में के साफ फरमाता है وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا فِيهَا وَلَهُ عَذَابٌ مُهِينٌ। सूरह निसा के आयत नंबर 14, अल्लाह सुब्हानहु तआला ने वरासत का पूरा सिस्टम बयान कर दिया है, किसको क्या मिलेगा उसको बतला दिया है। अब आप जर्रा बराबर इख्तियार नहीं रखते हैं कि उसके अंदर किसी तरह की कोई तब्दीली करें। आप अपने किसी बेटे को कम नहीं दे सकते हैं, आप अपने किसी बेटे को ज़्यादा नहीं दे सकते हैं। अगर आपका कोई बेटा नाफरमान है तो आप उसको वरासत से महरूम नहीं कर सकते। आपको जर्रा बराबर कोई हक हासिल नहीं, जो अल्लाह ताला ने फरमा दिया वही आपको करना है। अगर आपने अपनी बेटी को हक नहीं दिया तो आप अल्लाह उसके रसूल की नाफरमानी करते हैं या फरमाबरदारी करते हैं, क्या करते हैं आप? अल्लाह ताला ने फरमाया वो मैं यासिल्लाह और रसूला, जो अल्लाह उसके रसूल की नाफरमानी करेगा वह एतहाद हदूदा, उसके हदूद को तजावज करेगा, यदखिलहु नारन खालिदन फिहा, तो अल्लाह सुब्हानहु तआला उसको जहन्नम के अंदर दाखिल करेगा जिसमें वो हमेशा हमेशा। ये मुसलमानों से कहा जा रहा है, गैर मुसलमानों से नहीं कहा जा रहा। और हम में से कितने मुसलमान हैं जो धड़ने के साथ अपनी बेटियों को उनका हक नहीं देते, जो डंके की चोट पर ऐलान करते हैं कि अल्लाह का हुक्म जो भी हो लेकिन हम नहीं देंगे, हम उसको नहीं करेंगे, हम लड़कियों को वरासत मान। आप हराम खाते हैं, अपनी आइंदा वाली नस्लों को भी हराम खिलाते हैं, और ये हरामकारी नस्ल दर नस्ल चलते, हराम खोरी जो है नस्ल दर नस्ल चलते रहते, हम कैसे मुसलमान हैं? बहुत सारे मुसलमान ऐसे हैं जो कि अपनी बीवियों का उनका महर तक नहीं देते, और उनके पास ताकत होती है, कुवत होती है, फिर मरने के बाद मालूम नहीं कैसे माफ कराते। सरासर हराम और नाजायज। जो अपनी बीवी को उसके हक के मोहर ना दे और उसकी बीवी का वफात हो जाए, ताकत रखता भी तो जनाकारी के बराबर। नबी के सामने फरमाया, हदीस के अंदर आए, और कहते हैं हम मुसलमान हैं, आप अपनी बीवी का कोई हक नहीं मार सकते जब तक कि वो अपनी खुशी से माफ ना करे, अपनी खुशी से, अपने दिल से। बहुत सारे लोग कहते हैं कि हमने अपनी बेटियों से हक माफ करा लिया या बेटी हमारी राजी, हर एक इस माफी का कोई एतबार नहीं है, कोई एतबार नहीं है, जब तक कि आप अपनी बेटी को उस यानी या भाई जो है अपनी बहन को उसका हक वरासत के अंदर ना दे दें। अगर नकदी है तो नकदी आप उसके हाथ में रख दें, अगर प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी उसके नाम से करा दें, उसके बाद बिना किसी दबाव के, भाई की तरफ से कोई दबाव ना हो, माँ बाप ने कोई वसीयत ना की हो, समाज का कोई परेशान ना हो, उसके बाद वो माफ़ करती है, तब उस माफी का एतबार किया जाएगा। वरना इस तरह की माफी का, ढोंगी माफी का, नकली माफी का कोई एतबार नहीं किया जाएगा। इसी तरह से महर के बारे में भी, आप महर खा लेते हैं, शादी के अंदर 10 लाख 5 लाख खर्चा कर देंगे और आप अपनी बीवी को महर नहीं दे सकते, ये कौन से मुसलमान हैं? जो चीज़ ज़रूरी है आप उसको नहीं करते हैं, जो गैर जरूरी चीज़ है या नमूद के लिए शोहरत के लिए आप उसको अंजाम देते हैं, हैं? अल्लामा इकबाल ने बहुत पहले फरमाया था, हाथ में जोर नहीं और दिल इल्हास, क्या है, हाथ में जोर है, इल्हास से दिल फुगर है, उम्मती बाय से रसवाई ये पैगम्बर। आजकल की उम्मती जो है ये नबी करीम सल्लम की रसवाई का बायस, नबी करीम सल्लम की रसवाई का बायस। शोर है, हो गए दुनिया से मुसलमान आबूद, हम तो कहते हैं कि थे भी कहीं मुस्लिम मौजूद, वदा में तुम हो नसारा थे तमद्दन में हनूद, ये मुसलमान है जिन्हें देख के शर्माए हो, ये तो सैयद भी हो, मिर्जा भी हो, अफगान भी हो, तुम सभी कुछ हो, बताओ तुम मुसलमान भी? आज तक के मुसलमान ऐसे हैं जिनको एक काफिर देखता है तो उसको भी शर्मा जाती है।
आज का मुसलमान ऐसा है कि जब शैतान उसको देखता है तो खुश होता है कि आज हमें कोई काम करने की जरूरत नहीं है, आज हमारी जिम्मेदारी पूरी हो चुकी है और ये मुसलमान हमारे सबसे अच्छे काम करने वाले मौजूद हैं, हमें कोई काम करने की जरूरत नहीं। ये हमसे बड़े शैतान बन गए जो कि दीन को नाफिज नहीं करते हैं अपनी जिंदगी के अंदर। तो हम मुसलमान आजकल के नाम के मुसलमान हैं। लिहाजा मेरे भाइयों, इस्लाम को नाफिज करो। इस्लाम को नाफिज करोगे तभी इस दुनिया के अंदर हमें कामयाबी मिली, और वो भी मुकम्मल इस्लाम को, अपने घर के अंदर भी, अपने समाज के अंदर भी, मेडिकल के अंदर भी, इंजीनियरिंग के अंदर भी, साइंस और टेक्नोलॉजी के अंदर भी, बिजनेस के अंदर भी। मान लीजिए बिजनेस के अंदर आप आकर के मस्जिद के अंदर पहली सब में नमाज पढ़ते हैं, पहले सब के अंदर आपकी तकबीर तहरीम भी नहीं फोत होती है, लेकिन आपका बिजनेस हराम का है, आप सूदी कारोबार करते हैं, आप शराब का कारोबार करते हैं, या नकली चीज़ को असली कह करके बेचते हैं, या लोगों को धोखा देते हैं, तो आपकी कमाई हराम की हुई, आपकी बात नहीं कबूल की जाएगी। तो आपका बिजनेस भी क्या होना चाहिए, इस्लाम के मुताबिक होना चाहिए। अगर आप किसी को बर्जुल करते हैं, आप किसी का माल हड़प कर लेते हैं, किसी का हक खा लेते हैं, आपके यहाँ कोई मजदूर काम करता है और आप उसको पूरी मजदूरी नहीं करते हैं, तो आप जुल्म कर रहे हैं, और ये जुल्म क़यामत के दिन आपकी नेकियों को तबाह और बर्बाद कर देगा। जो आपकी नेकियाँ होंगी वो सब मजलूमों को दे दी जाएंगी, और अगर उसके बावजूद भी मजलूमों को पूरा बदला नहीं मिलता है तो उसके गुनाह आपके ऊपर लाद दिए जाएंगे, उसके बाद आपको घसीट करके जहन्नम के अंदर फेंक दिया जाएगा। तो इस्लाम एक मुकम्मल दीन है, उसको आपको मुकम्मल तौर से नाफिज करना है। ये नहीं चलेगा कि कुछ चीज़ को नाफिज कर दिया और कुछ चीज़ को छोड़ दिया, आपकी मनमानी चलने वाली नहीं है। तो मुसलमान आजकल के ज़माने में इतना जलील जो है, इतना रुसवा जो है, वो इसीलिए है कि इस्लाम के ऊपर मुकम्मल तौर से अमल नहीं करता है। तो हमें इस्लाम को मुकम्मल तौर से नाफिज करना है, इसी के अंदर क्या हमारे लिए कामयाबी है। मैं आखिर में हज़रत उमर बिन ख़त्ताब और आगे भी बातें हैं कि इन्नल आदात व तकालीद वल आराफ अल्लती तुखालिफ शरअ मुखालिफ ज़ाहिरा और तुखालिफ मकासिद शरिया अल आम्मा, या शरीयत के जो आम मकासिद के मुखालिफ हैं, जो शादी ब्याह के जो रस्म रवाज हैं, या शरीयत का जो आम मकसद है, जो आम उसूल है, उसके मुखालिफ हैं। और तुवद्दी इला तकसीर वल मुखालिफा, या जो कोताही तक या मुखालिफत तक ले जाने वाले हैं, तो उनका फरमाइब नब्ज़ुहा वस्साव इला तग़यीरिहा, तो उसका छोड़ देना ज़रूरी है और उसको बदलने की कोशिश करना ज़रूरी है। फिर अल्लामा शेख सालेह बिन हमीद इमाम ख़तीब मस्जिद हराम फरमाते हैं कि जब आपको ये हुक्म मालूम हो गया, मुसलमानों जब आपके हुक्म मालूम हो गया तो आपके लिए उसके ऊपर अमल करना ज़रूरी हो गया। वो कहते हैं वो मन कद्दम हाज़िल आदात व तकालीद वल आराफ़ अला शरईल्लाह हुक्मिही, कि जिसने इन आदात को, इन आराफ़ को, इन तकालीद को अल्लाह की शरीयत और उसके फैसले पर मुकदम किया। जब हम अल्लाह के हुक्म को नहीं मानते हैं तो इसका मतलब है कि हमने इनको अपना इलाह बना लिया। अफराय तो मेरी तख्त इलाह हुआ अफ अंत तकून वाली वकीला, हम अपने मर्जी से चल रहे हैं। तौहीद खालिस ये नहीं है कि आप सिर्फ इबादत करें या आप कब्रों के ऊपर ना जाएं, बल्कि तौहीद खालिस ये है कि आप अपनी मर्जी को अल्लाह सुब्हान व तआला की मर्जी के ताबिक करें, हर चीज़ का, घर के अंदर भी, घर के बाहर भी, मस्जिद के अंदर भी, मस्जिद के बाहर भी, समाज के अंदर भी और माशरे के अंदर, हर जगह, हर जगह आपको क्या करना है, अपनी मर्जी को अल्लाह सुब्हान व तआला की ताबिक करें। मान लीजिए बिल्डिंग है, किसी इंजीनियर ने इसका ठेका लिया, लेकिन वो इस्लामी कानून के यहाँ पर नहीं नाफिज करता है, वो क्या करता है, जो एग्रीमेंट हुआ है एग्रीमेंट के खिलाफ करता है, उसके अंदर चोरी कर लेता है, कुछ माल बचा लेता है, चोरी कर लेता है। इसी तरह से जिस चीज़ के ऊपर इत्तफाक हुआ है उस इत्तफाक के खिलाफ वर्जी करता है तो उसका कमाना हराम का हुआ, इस्लामी उसूल को उसने तदबीक नहीं की, लिहाजा क्या होगा, उसकी कोई चीज़ उसको बचा नहीं सकेगी गुनाह से। तो इसी तरह से कोई डॉक्टर हुआ, कोई इंजीनियर हुआ, कोई कुछ भी हुआ, हर फील्ड के अंदर, बिजनेस के अंदर, हर मैन्युफैक्चरिंग के अंदर, हर चीज़ के अंदर आपको इस्लाम को नाफिज करना ज़रूरी है, उसकी तालीमात को अमल करना क्या ज़रूरी है। तो मन कद्दम हाज़िल आराफ वल आदात व तकालीद अला शरईल्लाह वहुम औ तहाकम इलैहा बदलन मिन अत्तहाकुम इला शरईल्लाह, या इन चीज़ों को उसने अपना जज बना लिया, फैसला बना लिया, कहा कि हम अल्लाह के बजाय इन चीज़ों का अपना फैसला, ये हमारे दरमियान फैसला करेगा, जो हमारे रस्म रवाज है, हमारे दादा से चले आ रहे हैं, हम उनके मुताबिक क्या करेंगे, हम उनके मुताबिक चलेंगे, हम अल्लाह के फैसले को नहीं मानेंगे। तो क्या फरमाते हैं, हाज़ मुनकरुन अज़ीम, ये बहुत बड़ी बुराई है, कद यकूद लखुरूज मिन अल्मिल्ला, इसकी वजह से इंसान मसावकात इस्लाम से खारिज भी हो सकता है, इतनी बड़ी बुराई। क्यों, क्योंकि आपने अल्लाह के हुक्म को नहीं माना, आपको अल्लाह के फिक्र नहीं है, आपका माबूद कौन है, आपका माबूद समाज माशा है, आप इतना डरते हैं नाक कटने के डर से, आप इतना डरते हैं ताना देने के डर से, आप समाज को राजी करना चाहते हैं, आप अल्लाह सुब्हान व तआला को राजी करना नहीं चाहते। तो ये सब बुराइयाँ हैं जो मुसलमानों के अंदर पाई जाती हैं। तो समाज की इस्लाह करना, माशरे की इस्लाह करना एक जिहाद है। आप खुद अपनी इस्लाह कीजिए, अपने बच्चों की इस्लाह कीजिए, अपने घर की इस्लाह कीजिए, अपने समाज माशरे की इस्लाह कीजिए।
तभी हम मुकम्मल तौर से इस्लाम के ऊपर अमल करेंगे, वरना हम क्या हैं, इस्लाम के ऊपर मुकम्मल तौर से अमल करने वाले नहीं। इसलिए अल्लाह के फजल करम से, उसकी तौफीक से मैंने एक मूवमेंट चलाई है, एक दावत तहरीक चलाई है, जिसका नाम क्या है, इस्लामी रसूम रवाज मिटाओ दावत तहरीक, यानी रसूम रवाज मिटाओ दावत तहरीक, उसका नाम मैंने रखा है। और इसी के मुताबिक मैं जहाँ भी जाता हूँ अपने भाइयों से अर्ज करता हूँ, उनकी खराबियों को बताता हूँ, उनके नुकसान को वादा करता हूँ, और इसके लिए एक ग्रुप भी मैंने बनाया है। अगर आप लोग भी उस ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं अपनी मर्जी से, अपनी खुशी से, तो आप एक मैसेज कीजिए, हम आपको उस ग्रुप के अंदर शामिल कर लेंगे। उसका नंबर है 7300737332, उसका यह नंबर है, यानी 7300737332, उसका यह नंबर है। अगर आप उसके अंदर क्या होना चाहते हैं, शामिल होना चाहते हैं, तो उस ग्रुप के अंदर आपको शामिल कर लेते हैं। अब मैं आखिर में, यहाँ पर कितने ऐसे नौजवान बैठे हुए हैं जिनकी शादियाँ नहीं हुई, कौन कौन है यहाँ पर?